सेफ्टी वाला दोस्त यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम वेल्डिंग बूथ के बारे में बात करेंगे। दिनेश जी को 2 दिन पहले मैंने बताया था वेल्डिंग बूथ बनवाने के लिए, और इन्होंने वेल्डिंग मशीन फाउंडेशन के ऊपर में रखा था और लूज सीटा रखा हुआ था। दिनेश जी ने बोला कि सर हमको 1 दिन का टाइम दीजिए, हम अच्छा से वेल्डिंग बूथ बनवा देंगे। और इन्होंने अपना कमिटमेंट किया था उसको पूरा किया, और इन्होंने बहुत ही अच्छा पूरा रबड़ में वेल्डिंग बूथ बनवा कर रेडी कर दिया। इसके दिनेश जी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसा ही आगे बढ़ते रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।